Hello students, in the last lecture we have discussed about the mode of the asexual reproduction in bacteria. Now I am going to discuss about the genetic recombination or the parasexuality, because you know that the true sexual reproduction is absent in bacteria, because there is no formation of gamete, there is no fusion, no gametic fusion, no fertilization. So there only the genetic recombination occur in this species, in this kingdom. So now I am going to start with the genetic recombination, or also known as parasexuality in bacteria. Parasexuality in bacteria. ठीक है. So the most important characteristics of genetic recombination is the interchange of genetic material. What is the most important characteristic? It is interchange of genetic material. अब ये जो interchange of genetic material है, it occurs by the two method. ठीक है, it occurs by the two method, either conjugation और एक्सोटिक मेथड. ठीक है, सबसे पहले जो पैरासेक्सुअलिटी स्टडी करी थी, इट वाज स्टडीड बाय द साइंटिस्ट लेडर बग एंड टैटम इन 1947. तो इन्होंने सबसे पहले क्या किया, डिस्कवर किया, कॉन्जुगेशन डिस्कवर किया, कॉन्जुगेशन स्टडी करी बाय लेडर बर्ग एंड टैटम. ठीक है, एंड दे according to them the exchange of the genetic material takes place with the help of a conjugation tube. Conjugation tube jo hota hai, it is formed by the sex pili. To abhi hum dekhenge kaise conjugation tube form hoga. To basically conjugation mein kya tha ki there are certain essential factors that ki the two cell has to come in the close contact. Theek hai, tya cell contact जो है, it is necessary present. Cell contact जो है, it is very essential. दो cells जो है वो they come in close contact. But in case of exotic methods क्या था, यहाँ पे क्या होगा, दो cells the two cells they never come in contact in. ठीक है, तो you can write it down here, two cells never come in contact. तो यहाँ पे फिर कैसे होगा, यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल कैसे होगा? तो ये दो तरीके से होता है. तो दिस इज व्हाई दिस एक्सोटिक मेथड इज अगेन ऑफ टू टाइप्स, ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसडक्शन. तो जो सबसे पहले सेक्सुअलिटी डिस्कस करी थी, स्टडी करी थी, डेट वाज स्टडीड बाय लेडरबर्ग एंड टैटम इन 1947, एंड दे डिस्कवर्ड दैट द एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल बिटवीन द टू सेल्स टेक्स प्लेस विद द हेल्प ऑफ ए कॉन्जुगेशन ट्यूब. ठीक है, तो यहां पे कैसे हुआ, एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटीरियल विद द हेल्प ऑफ कॉन्जुगेशन ट्यूब. कॉन्जुगेशन ट्यूब कैसे फॉर्म होगा, अभी जब हम डिटेल में कॉन्जुगेशन पढ़ेंगे तब मैं दिखाऊंगी कॉन्जुगेशन ट्यूब. ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है, इन केस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन फॉरेन डीएनए आर पिक्ड अप बाय द बैक्टीरियल सेल्स फ्रॉम द न्यूट्रिएंट मीडियम. ठीक है, तो इन केस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन व्हाट विल हैपन हियर, फॉरेन डीएनए ट्रांसफॉर्मेशन फॉर द फर्स्ट टाइम, foreign DNA is picked up by bacterial cells, and transformation for the first time discovered by scientist Griffith. ठीक है, ये जो कंजुगेशन था, इसके कंजुगेशन की स्टडी की गई थी
जिस इन द बैक्टीरिया एक्सपेरिमेंटल मटीरियल इज इस्चराइशिया कोलाई कोलाई ई कोलाई बैक्टीरिया में कॉन्जुगेशन को स्टडी करी गई थी. वेयर एज ट्रांसफॉर्मेशन वॉज स्टडीड इन द बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकॉकस न्यूमोनी. ठीक है, और ऑल्सो नोन एज डिप्लोकॉकस न्यूमोनी. ठीक है, तो दिस इज द ट्रांसफॉर्मेशन. What happens in transformation? Picking up the foreign DNA, picking up of foreign DNA by the bacteria from the nutrient medium or the from the surrounding medium. In case of transduction, यहाँ पे क्या है? Exchange of genetic material कैसे होगा transduction में? With the help of it occurs with the help of the viruses by the nucleoprotein material. ठीक है, तो यहाँ पे होगा exchange of material. Between two bacterial cells with the help of viruses also known as nucleoprotein material. ठीक है, so transduction जो है it was studied by the scientist. Transduction was studied by the scientist Lederberg and Zinder. Zinder ने डिस्कवर किया था और इन्होंने जो एक्सपेरिमेंटल मटीरियल यूज किया था, द एक्सपेरिमेंटल मटीरियल और द बैक्टीरिया यूज बाय देम टू स्टडी दिस प्रोसेस इज साल्मोनेला टाइफोमोरियम. साल्मोनेला टाइफी म्यूरियम. सो दीज आर द थ्री टाइप्स ऑफ द जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, थ्री टाइप्स ऑफ द पैरासेक्सुअलिटी मोड्स विच वी हैव टू डिस्कस इन डिटेल. द फर्स्ट टाइप इज कॉन्जुगेशन एंड जस्ट आई हैव डिस्कस दैट हियर. इन कॉन्जुगेशन दिस ट्रांसफर ऑफ जेनेटिक मटीरियल विल टेक्स प्लेस विद द हेल्प ऑफ द कॉन्जुगेशन ट्यूब. तो नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद द कॉन्जुगेशन. Now we will discuss the conjugation. So there are two methods in conjugation I will discuss. Male sterile method and male fertile method. Okay? First is male sterile method and the second one is male fertile method. अब ये जो कॉन्जुगेशन में हमने अभी थोड़ी देर पहले जस्ट डिस्कस किया था कि जो कॉन्जुगेशन ट्यूब होता है इसमें जेनेटिक मटेरियल जो ट्रांसमिट होता है, ट्रांसफर होता है, इट इज मीडिएटेड बाय द प्लाज्मिड एंड दैट इज द एफ प्लाज्मिड और द फर्टिलिटी प्लाज्मिड. ठीक है, ऐसा एफ प्लाज्मिड जिसमें कि एफ फैक्टर प्रेजेंट होता है. एफ फैक्टर क्या होता है? एफ फैक्टर इट कंटेन्स जीन्स विच कोड फॉर द कॉम्पोनेंट्स एंड द प्रोटीन्स रिक्वायर्ड फॉर द बैजुरिसिस ऑफ सेक्स पिलाई. राइट, तो लेट्स सी, सपोज यहां पे एक सेल है, सपोज दिस इज ए बैक्टीरियल सेल जिसमें कि उसका बैक्टीरियल अपना डीएनए है बैक्टीरियल सेल का और प्लाज्मिड डीएनए प्रेजेंट है. ठीक है, दिस इज मेन डीएनए, दिस इज मेन डीएनए और द बैक्टीरियल डीएनए एंड दिस इज प्लाज्मिड डीएनए. ठीक है, अब जिस भी सेल में, बैक्टीरियल सेल में प्लाज्मिड सेल प्रेजेंट रहेगा उसमें क्या होगा? इट विल फॉर्म अ सेक्स पिलाई. दिस इज सेक्स पिलाई. It will have the power, this cell will have the ability to form the sex pili because this plasmid DNA, it consists of, here it is F plasmid.
एफ प्लाज्मिड और फर्टिलिटी प्लाज्मिड, ठीक है. एफ स्टैंड्स प्लाज्मिड, जहां पे कि एफ जो है इट स्टैंड्स फॉर फर्टिलिटी फैक्टर. फर्टिलिटी फैक्टर क्या है? दे कंटेन्स जीन. फर्टिलिटी फैक्टर में क्या होता है? दे कंटेन्स जीन्स विच कोड फॉर कॉम्पोनेंट्स एंड प्रोटीन्स फॉर बायोजेनेसिस ऑफ सेक्स पिलाई, राइट. ये जो सेक्स पिलाई जो फॉर्म हो रहा है, कैसे फॉर्म हो रहा है? ड्यू टू द जीन्स प्रेजेंट इन दिस एफ प्लाज्मिड, ठीक है. तो ऐसे सेल को, ऐसे बैक्टीरियल सेल को जिसमें एफ प्लाज्मिड प्रेजेंट रहता है, हम क्या बोलते हैं? एफ प्लस सेल. दिस बैक्टीरियल सेल इज नोन एज, दिस इज एफ प्लस सेल और ऑल्सो नोन एज मेल सेल और ऑल्सो नोन एज डोनर सेल, ठीक है. तो मेल स्टराइल मेथड में वी आर टेकिंग टू सेल्स, वन मेल सेल एंड द अनदर सेल इज फीमेल सेल. व्हाट इज फीमेल सेल और एफ माइनस सेल? Those cell where in which those bacterial cells in which plasmid DNA is absent, only the main DNA is present. So such bacterial cells are known as F minus cell, or they are also known as female cell or also known as recipient cell. Recipient cell क्यों बोलेंगे? Because they will receive. अभी हम देखेंगे, दे विल रिसीव द वन कॉपी ऑफ दिस प्लाज्मिड डीएनए इनसाइड देयर सेलुलर स्ट्रक्चर. नाउ अभी जो प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड डीएनए, कभी कभी बैक्टीरियल सेल में प्लाज्मिड का एक चीज हम डिस्कस करेंगे कि कुछ प्लाज्मिड्स ऐसे होते हैं जिनमें कि खुद ट्रांसफर के जो जीन्स होते हैं, एक्चुअली ये जो फर्टिलिटी प्लाज्मिड है, एफ प्लाज्मिड में प्लाज्मिड है, दिस इज सेल्फ ट्रांसमिसिबल प्लाज्मिड, ठीक है. ये जो प्लाज्मिड होता है एफ प्लाज्मिड जो है, इट इज एफ प्लाज्मिड इज सेल्फ ट्रांसमिसिबल. लेकिन सारे प्लाज्मिड्स जो होते हैं वो सेल्फ ट्रांसमिसिबल नहीं होते हैं, राइट. तो लेकिन फिर ऐसे प्लाज्मिड्स का ट्रांसफर कैसे होगा एक सेल से दूसरे सेल में? क्योंकि अगर सेल्फ ट्रांसमिसिबल नहीं है, उनमें सेक्स प्लाई फॉर्मेशन करने के कैपेबिलिटी नहीं है, ट्रांसफर के जीन्स प्रेजेंट नहीं है, तो वो कैसे ट्रांसफर होंगे? तो उसके लिए क्या होता है? देर आर सर्टेन अदर प्लाज्मिड्स आर ऑल्सो प्रेजेंट विच हैज द जीन्स फॉर द ट्रांसफर ऑफ द प्लाज्मिड्स फ्रॉम वन सेल टू द अनदर सेल बाय फॉर्मेशन ऑफ सेक्स पिलाई. सो सच टाइप ऑफ प्लाज्मिड, सच टाइप ऑफ एक्सेसरी प्लाज्मिड्स विच आर प्रेजेंट इन द सेल, दे आर नोन एज द हेल्पर प्लाज्मिड्स. तो वो हेल्पर प्लाज्मिड क्या करते हैं? दे असिस्ट फॉर द ट्रांसफर ऑफ द प्लाज्मिड फ्रॉम वन सेल टू द अनदर सेल. तो अब हम देखते हैं कि कंजुगेशन में हमने देखा, पढ़ा कंजुगेशन की कंडीशन क्या थी. कंजुगेशन की बेसिकली दो कंडीशन होती है. पहली कंडीशन तो क्या होती है कि दो सेल को क्लोज, बिल्कुल क्लोज कॉन्टेक्ट में लाना जरूरी होता है. सेल सेल कॉन्टेक्ट, ठीक है, इज वेरी मच एसेंशियल. द क्लोज कॉन्टेक्ट ऑफ द टू सेल्स आर वेरी एसेंशियल. तो लेट्स सी द कंडीशंस. कंजुगेशन की रिक्वायरमेंट कंडीशन क्या होती है? रिक्वायर्ड कंडीशन पहला तो होता है सेल सेल कॉन्टेक्ट, ठीक है. और दूसरा क्या है? दोनों सेल, द बोथ द सेल्स शुड बी ऑफ द अपोजिट स्ट्रेंथ. दीज आर द क्राइटेरिया विच आर रिक्वायर्ड फॉर द कंजुगेशन ऑफ opposite strains of cells should be there, ठीक है. दो जो cells का एक दूसरे के close contact में आएंगे, there should be of opposite strain. जैसे ये F plus strain का है तो this cell should be of F minus strain, ठीक है. तो F plus cell को बोलते हैं male cell और donor cell, because they will transmit their वन कॉपी ऑफ प्लाज्मिड टू द अनदर सेल. अब क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप क्या होता है इसमें? अब ये जो कॉन्जुगेशन ट्यूब है,
ये जो सेक्स प्लाई है इट विल फॉर्म अ क्लोज कॉन्टेक्ट विद द अनदर सेल बाय फॉर्मिंग द कॉन्जुगेशन ट्यूब. इस तरीके से ये कॉन्जुगेशन ट्यूब बना लेगा, राइट. ठीक है, उसके बाद क्या होता है, ये प्लाज्मिक डीएनए एक सर्टेन रीजन पे इट विल स्प्लिट. ठीक है, एंड दैट पॉइंट दैट साइट इज नोन एज ओराई और रीजन ऑफ और ओराइटी. एक मिनट, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होता है दैट रीजन. सपोज ये है, दिस रीजन इज ओराइटी. यहां पे क्या होगा, दिस प्लाज्मिड विल ब्रेक, स्प्लिट ब्रेक होगा. और क्या होगा इसके बाद, इट विल स्टार्ट मूविंग फ्रॉम हेयर टू दिस सेल टू दिस सेल. लेकिन जिस समय ये प्लाज्मिड यहां से इधर आ रहा होगा, इमीडिएटली उसी समय जिस समय प्लाज्मिड जो है डोनर सेल से रिसिपिएंट सेल में ट्रांसफर होगा, उसी दौरान क्या होगा, ये अपनी दूसरी कॉपी फॉर्म करेगा. ठीक है, प्लाज्मिड डीएनए विल फॉर्म इट्स अनदर कॉपी. तो जो पेरेंट कॉपी है वो तो इधर ट्रांसफर होके आ रही है, और यहां पे जो होगी जो नई कॉपी बनेगी वो यहां पे एफ प्लस सेल में प्रेजेंट रहेगी. तो इस तरीके से क्या होगा, यहां पे आ गया एफ प्लाज्मिड, आ गया एक कॉपी एफ प्लाज्मिड की इस डोनर सेल से रेसिपिएंट सेल में आ गई, एफ प्लस सेल से एफ माइनस सेल में आ गई, राइट. तो अब एक चीज और है कि ये कॉन्जुगेशन ट्यूब जो है ये बहुत लंबे समय तक के लिए, बहुत लंबे ड्यूरेशन के लिए फॉर्म नहीं होता है. दिस कॉन्जुगेशन ट्यूब, दिस इज द कॉन्जुगेशन ट्यूब, इट लास्ट फॉर 1 मिनट ओनली. 1 मिनट के लिए कॉन्जुगेशन ट्यूब फॉर्म होता है. ठीक है, सिर्फ 1 मिनट के लिए. अब ये जो प्लाज्मिड डीएनए है इसकी साइज बहुत छोटी होती है, तो 1 मिनट में इट कैन, इसकी एक कॉपी जो है इट कैन बी ट्रांसफर्ड फ्रॉम एफ प्लस सेल टू एफ माइनस सेल. और उसके बाद क्या होगा, आफ्टर दिस ये कॉन्जुगेशन ट्यूब डिसॉल्व हो जाएगा, इट विल ब्रेक और दो सेल जो है सेपरेट हो जाएंगे. ये हो गया एफ प्लस सेल, जो पहले वाला एफ प्लस सेल था, ठीक है, और ये उसकी प्लाज्मिक डीएनए, दिस इज एफ प्लस सेल. अब जब यहां पे प्लाज्मिक डीएनए आ गया, तो अब ये जो एफ माइनस सेल था क्या होगा, इट विल कन्वर्ट इनटू एफ प्लस सेल. ठीक है ना, जब क्या होता है, एफ प्लस सेल, कोई भी बैक्टीरियल सेल, एफ प्लस सेल कब होगा, मेल सेल कब होगा, जब उसमें ये एफ प्लाज्मिड प्रेजेंट होगा. ठीक है, अगर ये एफ प्लाज्मिड किसी फीमेल सेल में आ गया तो क्या होगा, नाउ देयर विल बी द चेंज इन द सेक्स ऑफ द सेल. ठीक है, दिस ट्रांसफर ऑफ द प्लाज्मिड फ्रॉम एफ सेल टू द एफ प्लस सेल टू द एफ माइनस सेल विल कॉज द चेंज इन द सेक्स ऑफ द प्लाज्मिड. नाउ दिस सेल विल ऑल्सो बी, विल ऑल्सो बिकम एफ प्लस सेल. ये क्या हो रहा है, एफ प्लस सेल हो रहा है. ठीक है, तो हम यहां देख रहे हैं कि हेयर चेंज इन द सेक्स ऑफ सेल विल टेक, इज टेकिंग प्लेस. सेक्स ऑफ द बैक्टीरिया हैज बीन चेंज्ड हेयर, सेक्स ऑफ बैक्टीरिया हैज बीन चेंज्ड. और क्या हुआ, फ्रॉम फीमेल सेल से इट चेंजेस टू मेल सेल, एंड दिस प्रोसेस इज नोन एज सेक्सडक्शन. ठीक है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, दिस प्रोसेस इज नोन एज सेक्सडक्शन. द प्रोसेस सेक्सडक्शन इज द प्रोसेस वेयर देयर द सेक्स ऑफ द बैक्टीरिया चेंजेस फ्रॉम मेल टू फीमेल. ठीक है, तो सेक्सडक्शन इज अकरिंग इन दिस प्रोसेस. इन मेल स्टराइल मेथड यू कैन सी दैट सेक्सडक्शन इज अकरिंग, राइट. आपको समझ में आया, हाउ. अब ये जो कॉन्जुगेशन प्रोसेस है इसमें एक चीज और हम देखेंगे कि क्या यहां जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो रहा है. जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन यहां पे हो रहा है, नहीं, क्योंकि यहां जो बैक्टीरिया का मेन डीएनए था
मेन डीएनए तो ये है, इट इज नॉट ट्रांसफरिंग फ्रॉम दिस सेल टू दिस सेल. सो इन दिस मेल स्टराइल मेथड, इन दिस मेल स्टराइल मेथड जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, यहां पे क्या हो रहा है, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन इन दिस मेथड इज एब्सेंट. व्हाई? कि बिकॉज देर इज नो ट्रांसफर ऑफ द मेन डीएनए फ्रॉम दिस फ्रॉम वन सेल टू द अनदर सेल, अनदर सेल, ओनली द ट्रांसफर ऑफ प्लाज्मिक डीएनए इज टेकिंग प्लेस. सो दिस दैट्स वाई दिस टाइप ऑफ मेथड इज ऑल्सो नोन एज मेल स्टराइल मेथड. जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन एब्सेंट है क्यों? क्योंकि नो ट्रांसफर ऑफ मेन डीएनए. यहां पे किसका ट्रांसफर हुआ है? सिर्फ प्लाज्मिक डीएनए का ट्रांसफर हुआ है, मेन डीएनए का ट्रांसफर नहीं हुआ है. दैट्स व्हाई दिस मेथड ऑफ कॉन्जुगेशन इज आल्सो नोन एज मेल स्टराइल मेथड. राइट? अब हम इस इक्वेशन को यहां पूरा करेंगे. तो एफ दो स्ट्रेन के सेल्स लिए थे, एफ प्लस सेल लिया था, एफ माइनस सेल लिया, एंड रिजल्ट इन विच टाइप ऑफ सेल वी गेट एफ प्लस सेल. तो हमें क्या मिला यहां पे? एफ प्लस सेल. सो दिस इज ऑल अबाउट द मेल स्टराइल मेथड. Now next method in conjugation is male fertile method. Male fertile method में HFR cell और HFR male cell और female cell, HFR और super male और also known as meta male सेल और कंबाइंड विद द फीमेल सेल एंड फॉर्म, लेट्स सी व्हाट इट विल फॉर्म. एच एफ आर सेल इज ऑल्सो नोन एज हाई फ्रीक्वेंसी रिकॉम्बिनेंट सेल. आप चाहो तो उस पर यहां पर लिखो एच एफ आर, इट्स फुल फॉर्म इज हाई फ्रीक्वेंसी रिकॉम्बिनेंट सेल. ठीक है? तो ऐसे फार सेल कैसे फॉर्म होता है? जब किसी सेल में, सपोज दिस इज ए बैक्टीरियल सेल, जब किसी सेल में मेन डीएनए और प्लाज्मिक डीएनए इंटीग्रेटेड फॉर्म में प्रेजेंट रहते हैं, देन इट फॉर्म्स द HFR cells. Suppose this is main DNA and this is plasmid DNA. ठीक है? तो this is main DNA and this blue one is plasmid DNA. Here the plasmid DNA is present in the integrated form with the main DNA. It is present in the integrated condition with main DNA, and this condition of the DNA, both the types of DNA, is known as episome. जब plasmid DNA जो है main DNA के साथ integrated form में present होता है, तब इसको क्या बोलते हैं? Episome. अब यहां पर plasmid DNA है, इसका मतलब this HFR cell, it will form, it has the ability to form the sex pili. तो यहां पे क्या होगा? सेक्स प्लाई प्रेजेंट होगा, सेक्स प्लाई फॉर्म होगा. दिस इज नोन एज एच एफ आर सेल और सुपर मेल और द मेटा मेल सेल. अब क्या है, हमने पढ़ा है कॉन्जुगेशन की कंडीशन क्या होती है, क्राइटेरियाज क्या होते हैं, कि दो अपोजिट स्ट्रेन के सेल्स को एक कॉन्टेक्ट में लाया जाता है, आते हैं. तो अब यहां पर एक दूसरा सेल हमने लिया, दूसरा बैक्टीरियल सेल है जिसमें कि सिर्फ बैक्टीरियल डीएनए प्रेजेंट है. सो दिस इज द फीमेल सेल, इट इज रिप्रेजेंटिंग द फीमेल सेल. ठीक है? एफ माइनस सेल और रेसिपिएंट सेल और फीमेल सेल. तो इसमें क्या होगा? प्लाज्मिक डीएनए नहीं है तो उसमें सेक्स प्लाई फॉर्म नहीं होगा.
अब लेकिन HFR सेल का सेक्स पिलाई ये दोनों सेल को ये इट विल ब्रिंग इन द क्लोज कॉन्टेक्ट दिस सेक्स पिलाई दिस विल ब्रिंग बोथ द सेल्स इन द क्लोज कॉन्टेक्ट. अब क्या होगा जहां पे ये प्लाज्मिक डीएनए मेन डीएनए से इंटीग्रेट हुआ है उस रीजन पे ये इट विल ब्रेक. ठीक है प्लाज्मिक डीएनए जो है मेन डीएनए से ब्रेक हो जाएगा और क्या होगा इट विल स्टार्ट मूविंग दिस एपिजोम दिस डीएनए विल स्टार्ट मूविंग इनसाइड ट्रांसफरिंग फ्रॉम दिस सेल एचएफआर सेल टू द फीमेल सेल. अब लेकिन हमें यह भी पता है कि यहां पे क्या हो रहा है दोनों जो है इंटीग्रेटेड फॉर्म में तो जो डीएनए की साइज है जो जेनेटिक मटेरियल की साइज है वो बहुत बड़ी हो गई है. पहले तो क्या हुआ था मेल स्टराइल मेथड में सिर्फ प्लाज्मिक डीएनए का ट्रांसफर हुआ था प्लाज्मिक डीएनए की साइज बहुत छोटी थी जो एक मिनट में वो ट्रांसफर हो गया आराम से. लेकिन इतनी बड़ी साइज और कंजुगेशन ट्यूब जो परसिस्ट करती है ये परसिस्ट करता है कितने देर के लिए दिस इज कंजुगेशन ट्यूब इट जनरली परसिस्ट फॉर 1 मिनट ओनली. तो एक मिनट में इतना बड़ा जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफर होना मुश्किल है. ठीक है ना तो अब क्या होगा कि इतना जेनेटिक मटेरियल को ट्रांसफर होने के लिए दिस अमाउंट को टू ट्रांसफर दिस अमाउंट इट विल रिक्वायर अराउंड 90 to 100 मिनट. ठीक है 90 to 100 मिनट तक लगेगा फॉर द ट्रांसफर ऑफ दिस होल अमाउंट ऑफ द जेनेटिक मटेरियल फ्रॉम दिस सेल एच एफ आर सेल टू द एफ माइनस सेल. लेकिन हमें पता है कि कंजुगेशन ट्यूब इट परसिस्ट फॉर ओनली 1 मिनट. सो व्हाट विल हैपन आफ्टर 1 मिनट दिस कंजुगेशन ट्यूब इट विल डिसॉल्व इट विल ब्रेक और क्या होगा ओनली अ पार्ट ऑफ डीएनए विल ट्रांसफर हेयर. सपोज दिस इज द पार्ट ऑफ डीएनए. तो अब इसके बाद क्या होगा तो ये जो फॉरेन डीएनए आ रहा है पहले हम ये देखते हैं तो हमारे पास जो सेल हमें मिला बैक्टीरियल सेल. अच्छा एक चीज और है कि जैसे जैसे यहां से डीएनए ट्रांसफर होता जाएगा जेनेटिक मटेरियल एचएफआर सेल से एफ माइनस सेल में ट्रांसफर होगा जितना मटेरियल यहां ट्रांसफर होगा उतना ही अमाउंट यहां पे रेप्लिकेट होता जाएगा टेम्पलेट स्ट्रैंड पे उतना ही डीएनए यहां पे रेप्लिकेट होता जाएगा. ठीक है ना जितना डीएनए यहां पे आएगा जितना स्ट्रैंड यहां पे आ रहा है उतना ही डीएनए यहां पे टेम्पलेट स्ट्रैंड से रेप्लिकेट होकर के नया डीएनए यहां पे फॉर्म होता जाएगा. तो अब हमें जो है कंजुगेशन ट्यूब डिसॉल्व होने के बाद हमें जो दो सेल मिले जो वो इस तरीके से ये तो हो गया एचएफआर सेल. ठीक है इसका अपना एपिसोम है. अब ये जो एफ माइनस सेल है इसमें क्या हुआ सपोज हम इसको इस कलर से मैं इसको डोनेट कर ये डार्क कलर से तो ये क्या है ये बाहर ये जो जेनेटिक मटेरियल है दूसरे सेल का है. ठीक है ये जेनेटिक मटेरियल ये दूसरे सेल का है जिसको हम क्या बोलते हैं दिस इज नोन एज एक्सोजीनोट. और ये जेनेटिक मटेरियल जो है ये सेल जेनेटिक मटेरियल है इसी सेल का है एफ माइनस सेल का है. तो ये जेनेटिक मटेरियल इस सेल के लिए इसको क्या बोलेंगे एंडोजीनोट. ठीक है एंड टुगेदर दिस एक्सोजीनोट अब ये एक्सोजीनोट जो है इसमें इंटीग्रेट हो जाएगा एंडोजीनोट के अंदर इंटीग्रेट हो जाएगा इस तरीके से. नाउ दिस इज एक्सोजीनोट एंड दिस इज एंडोजीनोट. आई शुड यूज द अंदर कलर चॉक टू मेक इट क्लियर सो हेयर आई एम यूजिंग दिस कलर ऑफ चॉक. This is exogenote and this is endogenote and together they are known as meiozygote or partial zygote. Meiozygote or partial zygote. Partial zygote किसलिए कहते हैं क्योंकि सिर्फ
the part of the DNA is transferred, not the whole DNA is transferred from this cell to this cell. Only the part of the DNA is transferred. That's why it is known as partial zygote or the meiozygote. तो अब हम यहाँ देख रहे हैं कि अब ये सेल जो है, it is not converting into the male cell. ये क्या है? ये female cell ही रहेगा. This is recombinant. This cell will be known as recombinant F minus cell. ठीक है? तो यहाँ पे क्या आप देख रहे हो? यहाँ पे recombination हुआ, है ना? यहाँ से पहली दो चीजें यहाँ पे हम गौर करते हैं. F minus cell से हमें क्या मिला यहाँ पे? F minus cell ही form हुआ. ठीक है? तो यहाँ पे क्या हुआ? Sex structure यहाँ पे absent है. क्या? क्यों? क्योंकि no change in the sex of the bacterial cell. Female cell था, वो female cell ही है. दूसरा क्या हो रहा है? यहाँ पे main bacterial DNA is integrating with the main bacterial DNA of the other bacterial cells. Main bacterial DNA of HFR cell is integrating with the main bacterial DNA of the female cell. तो यहाँ पे क्या हो रहा है? Genetic recombination हो रहा है. It is this meiozygote, this exogenote and endogenote, they are present in the integrated form. So यहाँ पे क्या हो रहा है? Sexual recombination is present, and that's why this method is known as male fertile method. And how the transfer of the genetic material is taking place from one cell to the another cell. एक चीज और आपको यहाँ समझना है कि genetic recombination होगा कब? अब आपने समझा? Genetic recombination कब होगा? When the bacterial cells will be in the stage of HFR cell. ठीक है? तो to perform, what is the essential requirement or the criteria for the sexual recombination? HFR cell का present होना जरूरी है. When the cell is in the HFR condition, when the plasmid DNA and the main DNA is in integrated form, then it will show the genetic recombination or the sexual recombination. So these are the two types of the conjugate, two methods of the conjugation.